हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। आई होप यू गाइस आप सब अच्छे होंगे, तो मैं भी अच्छा हूं। तो गाइस आज के वीडियो में आपको बताऊंगा 3 मैजिकल ट्रिक। तो गाइस आज के वीडियो में आपको बताऊंगा 3 मैजिकल ट्रिक रूबिक क्यूब, जिसमें आप रूबिक क्यूब फास्टली सॉल्व कर पाओगे। कैसे करोगे? आप कभी ना कभी टीवी में या फोन में देखे होंगे, अमेरिकन गॉट टैलेंट में देखे होंगे कैसे आप रूबिक क्यूब फास्टली सॉल्व करते हैं। वो ट्रिक रहता है, वो दूसरों को बेवकूफ़ बनाने के लिए ये सब करते हैं। तो वो ट्रिक रहता है, कैसे करते हैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। अगर आप सीखना चाहते हो तो एंड तक देखना, बहुत मजा आने वाला है। तो चलो शुरू करते हैं। तो गाइस आपको रूबिक्स क्यूब में से ट्रिक करना है, तो आपको ऐसा क्यूब लेना है जो फास्टली मूव करे, स्मूथली मूव करे। ऐसे ला आपको रूबिक्स क्यूब लेना है। तो मेरे पास है स्पीड रूबिक क्यूब, आप देख सकते हैं। तो आपको दिखाता हूँ कौन सा कैसे कैसे ट्रिक करते हैं। तो फास्ट आपको दिखाता हूँ। तो देख सकते हैं मैंने बहुत फास्टली मूव किया, फिर भी पूरा सॉल्व हो गया। सेकेंड आपको बताता हूँ कैसे होता है। तो गाइस देख सकते हैं मैंने ये वाला किया, ये भी बहुत ईजी है। नेक्स्ट आपको करके दिखाता हूँ। ये ऐसे रहता है, वन हैंडेड आपको सॉल्व करना है। तो गाइस देख सकते हैं बहुत इजी है। तो चलो एक ही करके बता दो। तो गाइस चलो आपको बताता हूँ फास्ट ट्रिक कैसे आप रूबिक्स क्यूब सॉल्व कर पाओगे। तो बहुत इजी है, आपको सिर्फ एल्गोरिथम याद करना है और बार बार रोटेट करना है। तो कैसे करना है आपको बताता हूँ। पहले आपको इसे सॉल्व क्यूब लेना है। देख सकते हैं पूरा सॉल्व हुआ है। तो ऐसे आपको अगर सॉल्व करना नहीं आता है तो जाके आप मेरा वीडियो देख सकते हैं, मैंने उसका ट्यूटोरियल दिया हूँ, आप जाके सीख सकते हैं। तो पूरा ऐसा सॉल्व क्यूब लेना है, फिर वो कैसे मूव करना है। ये जो आप देख सकते हैं किसी भी साइड आप ले सकते हैं, ऐसे पकड़ते हैं और एल्गोरिथम है उसको याद रखना है, बस ऑटोमेटिकली हो जाएगा। तो फर्स्ट कैसे करना है, आर डैश यू डैश, देख सकते हैं। इसको आपको 5 बार रिपीट करना पड़ेगा। तो गाइस देख सकते हैं हो गया। तो आपको फास्टली रोटेट करना है। तो गाइस देख सकते हैं बहुत इजी है, ये आप इजीली सॉल्व कर पाओगे। तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा। तो चलो आपको नेक्स्ट बताता हूँ कैसे होता है। नेक्स्ट में होता है, इसमें भी आपको सॉल्व क्यूब लेना है। आप देख सकते हैं पूरा सॉल्व क्यूब में। तो आपको इसमें आपको मिडिल में करना है, मिडिल जो पीस है आप देख सकते हैं, मिडिल लेयर उसको करना है। तो कैसे करना आपको बताऊँ। तो ये पहले आप एम को ऊपर करना है, एम ऊपर यू डैश। तो उसको आपको 16 टाइम मूव करना है। उसको जो मैंने एल्गोरिथम स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तो उसको 16 टाइम मूव करना है। तो ऐसे पकड़ना आपको, फिंगर टिप्स, ये फिंगर से आपको मूव करना है, यहीं पे रखना है और यहीं पे इसको रखना है ऊपर लेयर को। ऐसे आप देख सकते हैं, ऐसे मूव करना है। फिर यू डैश, एम डैश यू डैश, एम डैश यू डैश, एम डैश यू डैश। इसीलिए बोलता हूँ आपको अच्छा क्यूब लेना है जिसमें आप फास्टली सॉल्व कर पाओगे। तो मेरा ये स्पीड क्यूब है, इसलिए फास्टली होता है, आप देख सकते हैं। दो ट्रिक आपको बताया, अभी थर्ड नंबर ट्रिक आपको बताऊंगा। थर्ड नंबर ट्रिक आपको बताने से पहले आपको एक वीडियो क्लिप दिखाऊंगा, आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा। तो कैसे करना है आप चाहता हूँ, कौन सा ट्रिक आपको बताना चाहता हूँ, आपका स्क्रीन पे दिख जाएगा। तो चलो प्ले करते हैं। I think you have a guess on how I do that, right? Some people guess through the second cube. Can I look in it? तो कैसे आप देख चुके होंगे कैसे था वीडियो। तो वो वाला वीडियो आपको करने के लिए आपको ऐसे सॉल्व क्यूब लेना और आपको खुद ही स्क्रैम्बल करना पड़ेगा। कैसे करना पड़ेगा। तो किस दिस ये पूरा स्क्रैम्बल हो चुका है। तो उसको आप वन हैंडल सॉल्व करोगे। कैसे करोगे, आपको क्या होता है मैं आपको दिखाता हूँ। ये कॉपी है, 1 सेकेंड में आपको सॉल्व करना है। तो गाइस देख सकते हैं बहुत इजी है। तो मुझे ये सबसे बेस्ट लगता है, क्योंकि ये आप इजीली आप सॉल्व कर पाओगे और दूसरों को बेवकूफ़ बना सकते हो और दिखा सकते हो। ये मैजिक ट्रिक है, जैसे
तो चलो आपको करके दिखाता हूँ। तो गाइस देख सकते हैं बहुत ईजी है। तो इसके लिए मैं एक प्रॉपर वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको पूरा स्क्रैम्बल कैसे करते हैं और कैसे सॉल्व करते हैं और कैसे आप दूसरों को बेवकूफ़ बना सकते हैं इसके मैजिक ट्रिक से। तो स्क्रैम्बल हो चुका है, आपको डाउट लग रहा है तो और एक बार करके दिखाता हूँ। तो गाइस देख सकते स्क्रैम्बल हो चुका है, तो अभी मैं सॉल्व करता हूँ कैसे इजीली सॉल्व किया, वन हैंडेड, वो भी पूरा बिना देखे आप सॉल्व कर दिया। तो अगर वीडियो पसंद है तो एक लाइक कर देना। तो चलो वीडियो के एंड करते हैं। आई होप कि वो वीडियो बहुत पसंद आया होगा। पसंद है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।